असलकुम इस वक्त जो गुफ्तु होगी एक ज़रा मुख्तलिफ अंदाज़ की है मुख्तलिफ पहलुओं को मैं आपके सामने लाना चाहता हूँ और किसी ने कहा है कि ज्ञानी से ज्ञानी लड़े तो करे ज्ञान की बात ये गालिबन ए, किसी इंडियन जो है या किसी हिंदू जो साधु है उसका कॉल था भगत का है किसी का या क्या मगर कितना अच्छा कॉल है कि जब इल्मी तौर पर गुफ्तु होती है तो जो इल्मी लोग हैं वो दलील के ज़रिए एक दूसरे से बात करते हैं अपनी बात को साबित करने के लिए वो दलील लेकर आते हैं ख्वा खा की सिक्खा शाही नहीं करते ख्वा खा की बक बक झकझक नहीं करते दलील के ज़रिए एक बात करते हैं ना आने वाली चंद जो इन वीडियो में लोड करूँगा मुख्तलिफ पहलुओं से हम ये एक इल्मी बात करेंगे दलील के ज़रिए कुछ करने की कोशिश करेंगे कुछ बताएंगे ना मैं जिस माशरे में रहता हूँ पिछले चालीस साल से ये एक सेकुलर मुआरा है रियासत भी सेकुलर है सेकुलर से मुराद ये है कि इनके इदारों में दीन इन इनके दीन का कोई अमल दखल नहीं है ये इन्होंने ऐसा मुशरा बनाया है इस पूरी सोसाइटी को यही पसंद है इस बेदीन मुआरे में देखिए इन्होंने अपना मुआरा किस तरह बनाया है किस तरह इनके जो महकमे हैं वो किस तरह काम करते हैं इनके इदारे किस तरह काम करते हैं सड़क पर आप गाड़ी चला रहे हैं कोई पुलिस ऑफिसर कभी आपको बगैर वजह नहीं रोक सकता इसीलिए नहीं रोक सकता कि आपने हिजाब पहना हुआ है औरतों ने मैंने टोपी ओढ़ी हुई है सरदारों ने पग्गा बांधा हुआ है उनकी दाढ़ी लंबी है कभी नहीं रोकेंगे वो और अगर रोक लिया उन्होंने और अगर और आपकी गलती हुई तो फिर ये मुमकिन नहीं है पांच दस बीस डॉलर देकर चुपके से आप उनसे अपना टिकट माफ करा लें नामुमकिन है ऐसा नहीं हो सकता कभी भी नहीं होगा चाहे आप अमीर हों या गरीब हो यह सिपाही ये पुलिस वाला ये कॉप कभी ऐसी कोई खबर नहीं आएगी कि किसी सिपाही ने ऐसा किया है इसी तरह इन सब के दूसरे इदारे हैं जो काम करते हैं वो हम कभी बाद में गुफ्तु करेंगे अभी हमारा मौजू का एक और चीज़ है ये लोग इखलाकी तौर पर कहीं भी हों हमें उससे इस वक्त बहस नहीं है इनके इखलाकी करदार कुछ भी हों वो हमारा मौजूद बहस नहीं है इस वक्त हम यहाँ ये बात कर रहे हैं कि ये लोग जो इनके ऊपर लोग आते हैं जो इनके लीडर होते हैं जो इनके सरबराह होते हैं उनको किस किस्म का देखना चाहते हैं ये अपनी ज़िंदगी को छोड़िए इनकी ज़िंदगी कैसी है ना यहाँ पर एक इदारे वो हैं जो जिसे अपने आम हम फेडरल गवर्नमेंट कहते हैं जो हुकूमत के बड़े इदारे हैं हमारे यहाँ है नेशनल इसम्बली कौमी इसम्बली फिर सेंनेट वगैरह कहलाते हैं इसी तरह यहाँ भी जो फेडरल किस्म के इदारे हैं मरकज़ी इदारे हैं वो उनके कांग्रेस मैन हैं सेनेटर हैं इनका सदर है नायब सदर है इसी तरह हर इदारे में भी ऐसे इदारे हैं हर रियासत में भी ऐसे इदारे हैं उनकी अपनी इसम्बली होती है इसम्बली के मेंबर होते हैं उनका अपना गवर्नर होता है उनका अपना मेयर होता है सब होते हैं ये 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 लोग जो इन्हें चुनते हैं या आबादियाँ जो इन्हें चुनती हैं अपने किरदार को नहीं देखती है मगर ये अपने जो इनके सरबरा हैं उनके किरदार को बेदाग देखना चाहती हैं अल्लाह अकबर कमाल की बात है ये चाहती है कि मेरा किरदार तो कैसा भी हो इनफरादी तौर पर मैं कितना ही गया गुजरा क्यों नहीं हूं मेरे वो लोग जो इस मुल्क का नज्म नस् संभालेंगे उनके किरदार अखला तौर पर बुलंद होने चाहिए और वो वोट भी उन्हीं लोगों को देते हैं वोट लेने के बाद अगर आप सदर बने हैं आप सेनेटर हैं चाहे मरकज़ के हों या अपने जो छोटी छोटी स्टेट्स हैं पचास स्टेट्स उनमें हरी इधारे के हों अगर पिछले जिंदगी में कोई भी इखलाकी बद किरदारी मंजर आम पर आ गई तो अब आपको प्रूव करना पड़ेगा कि जो इल्ज़ाम आप पर लगा है वह सच्चा है या झूठा है आपकी जिम्मेदारी है जिसने इल्जाम लगाया है आप पर कि आप उसे प्रूव करेंगे झूठा है सच्चा है इसमें भी जो उस स्टेट की अदालत होगी या मरकजी अदालत होगी सुप्रीम कोर्ट होगी उसमें ना किसी का फोन जा सकता है ना कोई प्रेशराइज कर सकता है वो अदालत जो है आजाद होगी और अगर यह साबित हो गया कि उसने किसी को भी जो इल्ज़ाम लगाया गया है उसके ऊपर वो सच्चा है उस जमाने ही की नहीं आइंदा के लिए भी उसकी सारी सियासत गई अब ना तो वो किसी टाउनशिप का मेयर बन सकता है ना कोई गवर्नर बन सकता है कुछ नहीं बन सकता उसका कैरियर ख़त्म हो गया यही हाल इनकी जो है मरकज़ की सैनट और इनकी जो अपने कांग्रेस है इनके इनके वजीर इनका सदर है जो भी इधारे हैं उन पर अगर कभी दाम लग गया कि इखलाक की कोई बदकिरदारी में मुलविस रहे हैं या बड़ी बात तो छोड़िए अपनी बीवी के होते हुए इनकी इवन कोई गर्लफ्रेंड रही है इनका कैरियर खत्म हालांकि अपनी जिंदगी में इनफरादी तौर पर ये जितनी चाहे गर्लफ्रेंड रखे कोई ममानत नहीं है ना इन्हें जॉब पर मना किया जाएगा ना इन्हें किसी कॉलेज में पढ़ने से मना किया जाएगा ना इन्हें फौज में जाने से मना किया जाएगा मगर इनके अपने लीडरों का किरदार ऐसा होना चाहिए जिसमें यह शाइबा भी ना हो कि इनके करेक्टर पर कोई धब्बा लगा हुआ अंदाजा लगाइए ये।, ये वो कौम है जिनके यहाँ कोई दीन नहीं है दीन का तस्वुर भी नहीं है और यह मैं ख्याली बातें नहीं बता रहा हूं आपको ये यहां मैंने अपनी जिंदगी में कि, कितनी मरतबा देखा है आ, कैलिफोर्निया सबसे बड़ी रियासत है यहां कई साल पहले की बात है वहाँ का गालिबन गवर्नर था मालूम हुआ कि वो अपने घर में जो काम करती थी कोई उनकी जो औरत थी उससे कोई बदखलाकी हुई उससे गवर्नरशिप गई उसके बाद वो किसी को मुंह दिखाने के काबिल भी नहीं हो सकता याद रखिए ना फिर वो एंकरों के सामने कोट और टाई पहनकर यहाँ पर जेब में फूल लगा कर आता है ना उसके इंटरव्यू आ सकते हैं वो इस काबिल भी नहीं रह सकता कि कहीं बात कर सके पिछले साल की बात है न्यूयॉर्क का गवर्नर जिसका बाप भी गालिबन गवर्नर या मेयर रह चुका था उस स्टेट का कोविड के बाद की बात है उस पर कोई पंद्रह बीस पच्चीस साल पहले का किसी औरत ने या लड़की ने यह केस कर दिया है कि उसने सिर्फ मुझे हाथ लगाया था उसको प्रूफ करना पड़ा प्रूव नहीं कर सका गवर्नरशिप गई आइंदा कभी भी उसमें यह इखला की जरूरत भी नहीं है कि वो कभी किसी सीट के लिए किसी गवर्नरशिप के लिए किसी ओहदे के लिए खड़ा भी हो सके खत्म हो गई उसकी ये इखला की एक पहलू है दूसरा इसी तरह करप्शन है इनके जितनी ये बातें मैं महकमे मैंने कही है इनके ये जो सरकारी अहदे मैंने बताए हैं इनमें किसी में भी अगर मालूम हो जाए कि इन्होंने कोई करप्शन की है अपने अहदे का नाजायज फायदा उठाया है एक नहीं पचास यो मिसालें मौजूद हैं कि उनके अहदे भी गए उनके रुतबे भी गए और सरे आम उनको नदामत उठानी पड़ती है कभी भी उसके बाद ऐसा नहीं होगा कि उनके इंटरव्यू छुप रहे छप रहे हैं एंकर बैठे हुए हैं सवाल जवाब कर रहे हैं और वो इज्जत माँ आप जो है जो है उनको इंटरव्यू दे रहे नामुमकिन है ये उस माशरे की हालत है मेरे भाइयों मेरे अजीज़ों जो बेदीन माशरा है इनका ना कोई खुदा है ना कोई रसूल है ना कोई किताब है मगर इन्होंने अपने लीडरों के लिए वो अखराकी स्टैंडर्ड तजवीज़ किए हुए हैं कि उससे नीचे नहीं गिर उनसे नीचे उतर नहीं सकते अगर उतर जाएंगे उनकी लीडरी भी गई उनका नाम भी गया ग़ौर करें हम इन बातों पर और फिर इन अगले वीडियो में हम इसी किस किसी किस्म की गुफ्तु जारी रखेंगे आज की बातों को ज़रा ग़ौर कीजिए जो मैंने कही हैं और फिर अपने इर्द गिर्द चारों तरफ नज़र दौड़ाइए कि मैं क्या बात कहना चाह रहा हूँ मेरा मकसद क्या है और मैं इस आगे इस बात को क्या बयान करूँगा पहले तो इन सब चीज़ों को गौर कीजिए कि एक बेदीन माशरे के लोगों की बात की है मैंने असलकमल व